हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज अक्षय एंड यू आर वाचिंग MH05 अक्षय। गाइस, अगर आपका बजट है ना 17 से लेकर 27 लाख तक और बढ़िया साइज का 1 BHK फ्लैट खरीदना चाहते हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन लेके आ चुका हूँ। आज हम आ चुके हैं नेरल लोकेशन पे। आप इस कॉम्प्लेक्स का थोड़ा और लुक ले लो, उसके बाद में थोड़ा आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ। सो गाइस, बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स होने वाला है। अगर आपका बजट 17 लाख का भी है फिर भी आपके लिए मैं इधर 1 BHK फ्लैट देने वाला हूँ। आप ज्यादा जानकारी के लिए कॉल करिए। नेरल स्टेशन से हार्डली गाइस 10 मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस पे ये कॉम्प्लेक्स आपको देखने के लिए मिलने वाला है। पूरा डेडिकेटेड वीडियो बहुत जल्दी लेके आने वाला हूँ। आपको 1 BHK फ्लैट कैसे होने वाला है इस वीडियो के माध्यम से दिखाता हूँ, आप देख लो और ज्यादा जानकारी के लिए मुझे कॉल करो। स्क्रीन पे मेरा कॉन्टैक्ट नंबर आ रहा है।